Respected chairperson, my guru, my friends, and this august audience. It is a great pleasure for me to be here to speak on Vedic wisdom. First of all, I would like to extend my gratitude to Madam Shashi Prabha Kumar, who provided this opportunity for me to be here to address this gathering. My topic is Veda, a universal knowledge which makes us universal. Respected chairperson, Veda, the first book of civilization, contains the wholeness of knowledge, without which one cannot move forward. It is not like a lake or ocean of knowledge. Instead, I would like to submit it as seed or sutra of knowledge, which can be expanded, but which cannot be shrinked. In fact, the term Veda itself means knowledge in that sense. The Veda is thought to contain the knowledge relating to the fundamental of function and personal response to existence. It is propounded that the Vedas were religious texts which propagated the religion of Hinduism. I contradict here that this is not a text of particular religion, because it thinks of yatra vishwam bhavatyekanidam sahanavavatu sahano bhunaktu sah viryam karvavahe sarve bhavantu sukhinah, etc. Wherein one cannot see even the suggestion of any caste or creed or religion or any individual. Even Vedas don't favor any elder or younger. The Vedas have great relevance on humanity. It is very rightly quoted in the Rig Veda that no individual in the society is either big or small. Ajyeshthaso or kanishthasa ete sa va vidhu saubhagaya. Rig Veda, Mandal 5th, Hymns 16th, and the Mantra 5th. In this sense, Veda is universal and always talks of universal. The Vedas were orally transmitted since the composition in the Vedic period for several millennia. The authoritative transmission of the Vedas is by an oral tradition in a sampradaya or a shakha or school or branch from father to son or from teacher to student, believed to be initiated by the Vedic rishis who heard the primordial sounds. Only this tradition embodied by a living teacher can teach the correct pronunciation of the sounds and explain hidden meanings. But when we say that Vedic seers or Vedic education system propagated knowledge only through Shruti, then I differ. This common understanding. We cannot ignore the fact that writing tradition was belonged to the era also. The reading tradition was also there when the Upanishad says, na tatra chakshura gacchati, na vad gacchati no mana, na vidmo na vijanimo. I would like to explain, and it is my request to this learned audience to please adhere and try to think over it. Friends, मेरे मित्रों, हम आप शुरू से जानते हैं कि ऋग्वेद को या वेद को श्रुति या वैदिक ट्रेडिशन को श्रुति ट्रेडिशन कहा जाता रहा है। मैं इससे अपना विरोध प्रकट करता हूं कि केवल श्रुति मात्र कहना मैं नहीं समझता कि वेद की समग्रता की व्याख्या होगी। मैं कभी कभी सोचता हूं कि यह एक षड्यंत्र है, तब जब वैदिक समाज से पूर्व सिंधु घाटी सभ्यता में हम राइटिंग चीज देख रहे हैं, तो हमें यह स्वीकार करना पड़ेगा कि वैदिक काल में भी राइटिंग थी
और चूंकि वैदिक काल में राइटिंग थी तो हमें यह भी मानना पड़ेगा कि रीडिंग भी होगी। और इसीलिए बार बार उस आत्मा आदि के विषय में बार बार ऋषि लोग कहते हैं कि न तत्र चक्षुर गच्छति, अगर हम अर्थात उसे देख करके नहीं जान सकते। हम इसको इनडायरेक्ट वे में ये भी प्रेजेंट कर सकते हैं कि ऐसी चीजों को पढ़ करके नहीं समझा जा सकता। मैं तो समझता हूं कि यह षड्यंत्र इसलिए है कि हमारे ऊपर बार बार यह आरोप लगाया जाता है कि भारत में लेखन कला विकसित हुई, इसीलिए इस श्रुति सिद्धांत को इतना प्रमोट कर दो कि लेखन कला जो है ऑटोमेटिकली बहुत बैक हो जाएगी। नहीं, मैं ये मानता हूं कि श्रुति सबसे कठोर और रिगरस आर्ट थी टू गेन नॉलेज, टू हैव नॉलेज। लेकिन हम ये कतई नहीं कह सकते कि राइटिंग नहीं होगी, और जहां राइटिंग होगी तो वहां रीडिंग भी होगी ही, तभी तो लंबी लंबी व्याख्या प्रसंग शह व्याख्या बनी है। प्रसंग शह व्याख्या का यहां अर्थ यही है कि अगर कोई ऋषि किसी मंत्र की व्याख्या कहीं दूरान्वयी अर्थ से लेके कर रहा है तो केवल मानसिक मन में स्थित विषय वस्तु नहीं है, बल्कि सामने कहीं उन्होंने प्रिजर्व करके रखा होगा लिख करके। इसीलिए मैं ऐसा मानता हूं कि तो परंपरा थी ही, श्रुति पर आधारित ज्ञान है ही, और आज भी हम श्रुति पर ही आधारित ज्ञान को प्राप्त करते हैं। जब कक्षा में हमें शिक्षक पढ़ाते हैं और हम छात्र रूप में उनको ग्रहण करते हैं तो वह श्रुति परंपरा से ही आ रही है। लेकिन हम डिनाई नहीं कर सकते कि वैदिक काल में राइटिंग परंपरा नहीं रही होगी, और अगर इस परंपरा को हम मानते हैं तो हमें सिद्ध करने में कभी भी यह समय नहीं लगेगा कि भारत में जो राइटिंग कला थी वो वैदिक पीरियड से थी। लेकिन एक खास वर्ग ने हमें अपने ही आंखों के नीचे छोटा कर दिया है कि नहीं, भारत में विदेशियों के प्रभाव से राइटिंग कला आई है। नो, कभी नहीं। एनीवे, तो ये मेरा एक श्रुति के ऊपर में अपना एक विशेष वक्तव्य था। नाउ एज वी नो दैट फर्स्ट वर्ल्डली डिस्कवरी ऑफ दिस जगत इज फायर, अग्नि। इन वेदा we find the very first mantra, the very first prayer of Agni. Means Vedic seers were well aware of this fact that the fire was the first and foremost need of humankind. We may compare this fact with this mantra, Agni Purve Bhihi Rishi Bhihi Idyo Nutane Ruta Sadevan Eh Vakshati. And also with the etymology given by the Yask in Nirukta, or in general, agre nayati, matlab sabse pehle, sabse aage. तो इन सूत्रों को पकड़कर भी हम सिद्ध कर सकते हैं कि यदि वैदिक ऋषि अग्नि को प्रथम अग्निदेव मानकर के प्रथम मंत्र की रचना कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं हमें सभ्यता के उस आदि काल से हमारा संबंध बना रहा होता है जहां पर कि हम कहते हैं कि अग्नि विश्व की प्रथम खोज है। इट मेंशंस एलिमेंट्स नेमली पृथ्वी, अग्नि, जल, वायु एंड आकाश। वेद एक्सप्लेन्स हाउ दिस एलिमेंट्स ऑफ नेचर मेक दिस बॉडी हैपन एंड देयरफॉर सीक्स टू ऑनर दिस एलिमेंट्स एंड ऑल्सो टू लिव इन हार्मनी विथ नेचर विच इज यूनिवर्सली which is universal priority. Similarly, Vedas are the source of knowledge and guide us to advance in economic, social, educational, and political fields, which helping us to maintain a high moral and ethical standard. Vedic philosophy states that truth, non-violence, patience, finance and spiritual uplift are the foundations of a human life. Friends, इसके साथ हमें एक तथ्य को और जानना है कि वैदिक ऋषियों ने जिस ज्ञान की परंपरा का सूत्रपात किया वो अबाधित गति से निरंतर चलती चली आ रही है, और आज भी यहां उस हम वैदिक ज्ञान का मंथन कर रहे हैं। यह अपने आप में यह प्रक्रिया ही सिनोनिम्स है वेद, वैदिक ज्ञान और वैदिक ज्ञान परंपरा का। इसलिए अगर वेव्स ने इसका आयोजन किया है तो यह ज्ञान को संचित करने के लिए नहीं, बल्कि उच्च
छल जलधि तरंगवत ज्ञान की यह धारा सदैव प्रवाहित तो होती रहे, इसके लिए हम यहां पर उपस्थित हुए हैं। और इस बैटन को, इस चीज को आगे हम बढ़ाएं, इसके लिए हम यहां से प्रेरणा ग्रहण करते हैं। फ्रेंड्स, द नॉलेज ऑफ वेदा इज बियॉन्ड द ट्रिफलिंग आइडियाज दैट आर बॉर्न ऑफ डिटेस्टिंग फियरिंग और परप्लेक्स्ड ह्यूमन माइंड। एवरीथिंग द वैदिक टेक्स्ट एक्नॉलेजेस इज बेटरिंग एवरी ह्यूमन्स लाइफ। One does not have to live his or her existing faith to accept or understand Vedic principles. हम ये जानते हैं कि वेद केवल उस आध्यात्मिक ज्ञान का प्रतिपादन मात्र नहीं करता। जब वैदिक ज्ञान अक्षर मादिद्यह कृषिमित कृषस्व की बात करता है, तो इस संसार में रहने की भी बात करता है। और तभी हम कहते हैं कदाचित वैदिक ज्ञान का मूल है ही यही, संसार से भागे फिरते हो भगवान को क्या तुम पाओगे। अर्थात हम जुआ मन ना खेलें, हम ऐसी गतिविधियों से अपने को दूर रहें, हम अपने श्रम में, हम अपने उद्योग में, हम अपने अध्ययन में, हम अपने अध्यापन में निरत रहें। इसीलिए कृषि मित कृषस्व उस काल की दृष्टि से कृषि अर्थ हो सकता है, लेकिन आज की दृष्टि से यह प्रतीक बन जाता है कृषि मित कृषस्व कि हम जो कार्य करते हैं हम उस कार्य में ही संलग्न होकर के अपनी जीविका को आगे बढ़ाएं। तो इसलिए, और जब मुंडकोपनिषद इस वैदिक ज्ञान का प्रतिपादन करते हुए परा और अपरा विद्या का विश्लेषण करते हैं, तो देयर यू ऑल्सो फाइंड वेन दैट मुंडकोपनिषद प्रोपोजिंग अपरा विद्या, एट द सेम टाइम द मुंडकोपनिषद सेज परा विद्या ऑल्सो, दैट मीन्स हाई नॉलेज एंड वर्ल्डली नॉलेज। एंड देयर ही सेज अथ यया तदक्षरम अधिगम्यते। तो ये जो चीजें हैं, हमें इन सारे चीजों के नेपथ्य में वेद के इस ज्ञान को समझना पड़ेगा। देयर इज नो नीड फॉर एनी इंडिविजुअल टू कन्वर्ट टू द वैदिक फेथ एज there is nothing as such advocated. Therefore, be it any knowledge which stem from Veda is a universal knowledge. Friends, because of this corona, because of this social distancing, we don't have much time to speak on, because now all our intellect is seized by this virtual सिस्टम। सो आई वुड लाइक टू स्टॉप हियर ओनली। आप लोगों ने ध्यान से सुना, आप लोगों ने पेशेंस के साथ इस बात को रखा, मेरे सामने सुना, मैं आप लोगों के प्रति अपना धन्यवाद ज्ञापन करता हूं। और वेद की इस निरंतर धारा के प्रवाहमान होने के लिए मैं अपनी शुभकामना प्रेषित करता हूं। आप लोगों ने सुना, बहुत बहुत।